अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में महकमा मौसमियात की बारिशों के हवाले से पेश गोई थी, वो हमने बताई थी और इसकी रिपोर्ट के हवाले से भी तमाम मालूमात दी थी। तो उस रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में तेज़ बारिश हो रही है, हवाएं चल रही हैं और ज़ालाबारी भी हो रही है। तो अल्लाह से दुआ है कि इस मौसमी सूरत हाल में, इस सिचुएशन में हमें अपने हिफ्ज़ मान में रखे, सबकी जो है हिफाजत करे और हमारी फसलों की भी हिफाजत करे। तो यहाँ पे जो मौजूदा सूरत हाल है आप देख सकते हैं।